हेलो एवरीवन, मैं हूँ अर्चना। हेल्थ विद अर्चना में आपका स्वागत है। पिछले कुछ दिनों से कुछ लोगों की क्वेरीज हैं कि कोरोना पैंडेमिक के चलते गले से संक्रमण स्टार्ट होता है और फिर धीरे धीरे फेफड़ों तक चला जाता है, तो क्या कोई ऐसी एक्सरसाइज या प्राणायाम नहीं है जिससे गले में संक्रमण हो ही ना। तो आज मैं आप सब लोगों को कुछ ऐसा सिखाने वाली हूँ जिससे आपके गले में कभी संक्रमण होगा ही नहीं, और अगर ऑलरेडी हो चुका है तो बहुत जल्दी आप उसको ठीक कर सकते हैं। इससे बढ़ के आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम एकदम स्ट्रांग हो जाएगा। और जिन लोगों को थायराइड या पैराथायराइड की प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए तो ये एकदम अचूक नुस्खा है। एक्चुअली थायराइड और पैराथायराइड ग्लैंड्स के ठीक से काम ना करने के कारण पूरी बॉडी में तरह तरह के प्रॉब्लम्स होने लगते हैं, जो इसको करने से एकदम ठीक हो जाएंगे आपकी सारी प्रॉब्लम्स। इसके अलावा जो बच्चे हकलाते हैं, तुतलाकर बोलते हैं, उन लोगों के लिए भी ये एक अचूक नुस्खा है। उनकी हकलाहट तुतलाहट एकदम ठीक हो जाएगी। यानी ये हर एज ग्रुप के लिए है और सब तरह के लोग बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के इसको डेली फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा इसके और भी बहुत सारे फायदे हैं। तो आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ उज्जयी प्राणायाम। जी हाँ, उज्जयी प्राणायाम करने से हमारे शरीर को बहुत सारे लाभ मिलते हैं और ख़ास करके हमारे गले के संक्रमण जैसे रोगों से हम पूरी तरह से निजात पा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको सिखा दूँ हमें करना क्या है। लेकिन अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। सब्सक्राइब आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही बार करना है, बार बार नहीं करना। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए और फॉलो कीजिए। पसंद आए तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हम सब चाहते हैं कि हमारे सारे फ्रेंड्स, रिलेटिव्स सब स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही बार करना होता है, बार बार नहीं करना। लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं करना क्या है। सबसे पहले इसको आप कभी भी कर सकते हैं, कहीं पर भी बैठकर, कुर्सी, बेड, सोफ़ा या फिर ज़मीन पर दरी आसन बिछाकर। ध्यान रखिएगा, खाली पेट की भी ज़रूरत नहीं। अगर आप खाली पेट करेंगे तो सोने में सुहागा होगा। सबसे पहले अपनी कमर और गर्दन को एकदम सीधा रखना है। हमें एक लंबी श्वास खींचनी है। श्वास हमें अपनी नाक से ही लेनी है, लेकिन अपने गले को सिकोड़कर, टाइट करके आवाज़ करते हुए सांस लेनी है और लंबी सांस भर के रोकनी है। रोकते वक्त हमें अपनी चिन को अपनी चेस्ट के साथ इस तरह से टच करना है। ध्यान रखिएगा, ऐसे मत कीजिए, ऐसे बैठे हुए हैं आप सीधे ऐसे। और जब आपको श्वास छोड़ना है तो अपनी राइट नॉस्ट्रिल को बंद करना है, लेफ्ट नॉस्ट्रिल से श्वास छोड़ना है। इसका कारण भी मैं आपको बाद में बताऊंगी। और कुछ लोग लंबा श्वास नहीं ले सकते, तो शुरू में वो छोटे छोटे श्वास से शुरू कर सकते हैं। कुछ इस तरह से मैं आपको करके दिखाती हूँ। अब मैं आपको लंबा श्वास लेकर रोककर दिखाऊंगी। इस तरह से श्वास
गले को सिकोड़ कर टाइट करके लेंगे तो ये एक तरह की आवाज़ पैदा होती है। और हमने राइट नॉस्ट्रिल को बंद करके लेफ़्ट नॉस्ट्रिल से श्वास को छोड़ा। जब हमने गले को टाइट किया, एक घर्षण के साथ जो श्वास ली तो हमारी श्वास गर्म हो जाती है। तो गर्म श्वास को हमें, लेफ़्ट नॉस्ट्रिल हमारा मून से कनेक्टेड है, मैंने पहले भी बताया था, राइट नॉस्ट्रिल सन से कनेक्टेड है। तो गर्म श्वास को ठंडी तरफ से छोड़ना है, ये ध्यान रखिएगा। शुरू में छोटे छोटे श्वास करके प्रैक्टिस कीजिए और फिर धीरे धीरे लंबा श्वास लीजिए। जितनी देर रोक सकते हैं रोकिए, रोकेंगे तो दुगना लाभ होगा, नहीं रोक सकते कोई बात नहीं, धीरे धीरे प्रैक्टिस करते रहिए। अब मैं आपको इसके लाभ बताऊंगी। छोटे बच्चे 5 से 7 बार कर सकते हैं, उससे बड़े बच्चे 11 बार कर सकते हैं और आप सब लोग 21 बार कर सकते हैं। कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये गले की एक बहुत ही बेस्ट एक्सरसाइज है। इसको करने से हमारी थायराइड, पैराथायराइड, गले का संक्रमण, खर्राटे, हकलाहट, तुतलाहट, स्लीप एपनिया और गले के टॉन्सिल्स जैसी बीमारियों के लिए यह एक रामबाण नुस्खा है। इससे बेस्ट इसके लिए और कुछ हो ही नहीं सकता। जिन लोगों को बार बार गले में इन्फेक्शन हो जाता है, आवाज़ खराब हो जाती है, गला बैठ जाता है, स्वर भंग हो जाता है, बार बार गले में कोई ना कोई बीमारी होती रहती है, उन लोगों के लिए ये अचूक नुस्खा है। पार्किंसंस में भी ये बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। पहले कपालभाति कीजिए, फिर उसके बाद उज्जयी प्राणायाम कीजिए और उसके बाद अनुलोम विलोम कीजिए, और ज़्यादा लाभ मिलेगा। इसके अलावा जिन लोगों को कफ, साइनस, अस्थमा, मम्स या फिर मूड स्विंग होते रहते हैं, जी हाँ, कुछ लोग ऐसे होते हैं उनके मूड्स चेंज होते रहते हैं, एक पल में हंसने लगते हैं, एक पल में रोने लगते हैं, उदास हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे, कभी चिड़चिड़े हो जाएंगे। तो इस तरह के जो लोग हैं उनके लिए ये बहुत ही हेल्पफुल साबित होता है। एक बहुत ही अच्छा गले का एक्सरसाइज है ये। सब लोग इसको कीजिए और जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ और लिंक ऊपर दिए जा रहे हैं, एक बार अवश्य देखिएगा। धन्यवाद।